हेलो दोस्तों, नमस्कार। वेलकम टू पीके स्पेशल क्लासेज। पीके स्पेशल क्लासेज में आपका स्वागत है। दोस्तों, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने आज टाइपिंग के रिगार्डिंग नोटिस निकाला कि किस फॉन्ट पे टाइपिंग होगी, किस लेआउट पे टाइपिंग होगी। तो आज आप देख रहे हैं स्क्रीन पे कि इसमें 3 फॉन्ट लिखा हुआ है, इंस्क्रिप्ट, रेमिंगटन गेल और देवनागरी। तो दोस्तों, आप लोगों ने बहुत सारा मैसेज किया है, आज कमेंट किया है कि देवनागरी को क्या कृतिदेव बोलते हैं या कृतिदेव को ही देवनागरी बोल रहे हैं। ऐसा आप लोग सोच रहे हैं, लेकिन आप लोग याद रखिएगा कि इसमें कृतिदेव का कोई भी नाम नहीं है। मैं आपको दिखाता हूं। देखिए, आप सबसे पहली बात तो आप ध्यान से नोटिस पढ़ें, और चूंकि इलाहाबाद हाईकोर्ट को भी स्टूडेंट फ्रेंडली नोटिस बनाना चाहिए, थोड़ा सा टिपिकल नोटिस बना देते हैं और कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है। देखिए, यहाँ पे आप लिखे, देखिए आप यहाँ पे नोटिस में लिखा हुआ है क्या कि फॉर हिंदी कंप्यूटर टाइप टेस्ट मंगल फॉन्ट विल बी यूज्ड एंड 3 ऑप्शन ऑफ कीबोर्ड लेआउट्स विल बी अवेलेबल हर कैंडिडेट। इसमें देखिए साफ साफ लिखा हुआ है कि जो टाइपिंग टेस्ट है वो मंगल फॉन्ट के 3 लेआउट पे होगी। या देखिएगा, मंगल फॉन्ट की बात हो रही है, ना कि कृतिदेव। कृतिदेव से इससे कोई मतलब नहीं है। कृतिदेव यूपीपीसीएल में है और कहीं भी नहीं है दोस्तों। तो इसमें केवल मंगल फॉन्ट की बात हो रही है। मंगल फॉन्ट में 3 फॉन्ट आते हैं, इंस्क्रिप्ट, रेमिंगटन गेल और देवनागरी। एक्चुअली में मंगल फॉन्ट में तो 2 ही फॉन्ट आते हैं, इंस्क्रिप्ट और रेमिंगटन गेल। लेकिन जो देवनागरी वाला है दोस्तों, ये इंस्क्रिप्ट का ही एक भाग होता है। चूंकि इंस्क्रिप्ट 2 भाग में होता है, एक इंस्क्रिप्ट होती है खुद और एक इंस्क्रिप्ट देवनागरी होती है। तो मैं आपको दिखाता हूं। अब आप लोग बोले होंगे कि इन दोनों में अंतर क्या है। चूंकि आप रेमिंगटन गेल को जानते हैं कि इसमें क्या अंतर है, ये अलग हो गया। इंस्क्रिप्ट और देवनागरी में आप लोगों के जरूर दिमाग में होगा कि इसमें आखिर में अंतर क्या है। मैं चलिए आपको अंतर बताता हूं इसका। देखिए, आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि मैंने जो है दोस्तों मंगल फॉन्ट में लिखा हुआ है द्वारा मंगल फॉन्ट में लिखा हुआ है। तो देखिए, इसमें द्वारा में जो द है उसमें हलंत है और वारा लिखा हुआ है। अब आप देखेंगे कि मैं इसमें लिखूंगा आपको देवनागरी में आप देखेंगे यहाँ पे तो जो ये फॉन्ट होता है, इसमें उत्साह पे आप क्लिक कीजिएगा। इसमें आप देख रहे हैं जो टाइपिंग फॉन्ट है, टाइपिंग फॉन्ट में आप उत्साह पे क्लिक कीजिएगा। तो देखिए, इसमें द्वारा जो लिखेंगे, इसमें देखिए द्वारा इस प्रकार से लिखा जाएगा। और आप देख रहे हैं कि जो है मंगल फॉन्ट में जो द्वारा इस प्रकार से, और देवनागरी वाले जो फॉन्ट में है, ये उत्साह को ही देवनागरी बोलते हैं। याद रखिएगा, उत्साह को ही देवनागरी। मंगल फॉन्ट में आप 2 मैंने आपको बताया अभी, एक मंगल है, एक देवनागरी में भी आता है। तो उत्साह जो आप ये फॉन्ट में आप देखेंगे तो उसमें उसको देवनागरी बोल लेते हैं, और जो है द्वारा इस प्रकार से लिखा जाता है। चूंकि हम लोग जो टाइप करते हैं वो देवनागरी में ही टाइप करते हैं, मंगल में टाइप नहीं करते। यदि मंगल में टाइप करते होंगे आप तो देखिए द्वारा इस प्रकार से लिखा जाता है, लेकिन द्वारा इस प्रकार से नहीं लिखा जाता है। द्वारा जो है देवनागरी लिपि में लिखा जाता है इस प्रकार से। तो फाइनली दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं कि ये दोनों प्रकार का इसमें लेआउट दिया हुआ है कि चाहे देवनागरी में आप लिखे चाहे इंस्क्रिप्ट में लिखे, तो ये दोनों प्रकार से चलेगा। तो आप टेंशन ना ले, आप किसी भी प्रकार से इंस्क्रिप्ट पे आप टाइपिंग करें या गेल पे टाइपिंग करें, दोनों जो है तीनों फॉन्ट चलेगा। बट मेरा जो वीडियो बनाने का पर्पज यही था कि जो देवनागरी को आप लोग बोल रहे थे कि कृतिदेव बोलते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। कृतिदेव अलग है और मंगल फॉन्ट देवनागरी अलग है। देवनागरी सभी फॉन्ट में आता है, देवनागरी मंगल फॉन्ट आता है, देवनागरी कृतिदेव आता है, सभी फॉन्ट में देवनागरी आता है। तो इसमें जो देवनागरी की बात हो रही है वो मंगल फॉन्ट की बात हो रही है, ना कि कृतिदेव। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आपका जो कंफ्यूजन था, आपने जो बहुत सारे कमेंट किया था, वो आप लोगों ने समझ गए होंगे। तो यदि आप इंस्क्रिप्ट पे टाइप कर रहे हैं तो आप किसी भी लेआउट पे टाइप कीजिए, चाहे इंस्क्रिप्ट पे चाहे इंस्क्रिप्ट देवनागरी पे। वैसे हम सभी लोग जो टाइप करते हैं वो इंस्क्रिप्ट देवनागरी पे ही टाइप करते हैं, इंस्क्रिप्ट पे वैसे टाइपिंग नहीं करते हैं। तो आप टाइप करिए, कोई भी कंफ्यूजन उसमें यदि आता है अभी तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए दोस्तों, मैं इसका जरूर सोल्यूशन दूंगा। और यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले। इसी प्रकार से मैं वीडियो अपलोड करता रहता हूं। धन्यवाद।